Hello students, how are you all doing? I hope you all are doing really well. This is Manisha Jha with you and today we are going to learn about words. Students, whenever we see upside, जब भी हम ऊपर की तरफ स्काई में देखते हैं हमें अलग अलग तरीके के वर्ड्स दिखाई देते हैं और अलग अलग तरीके की उनकी बनावट होती है, उनकी बॉडी का शेप होता है, उनके खाने की हैबिट्स भी अलग अलग होती है। तो चलिए इसके बारे में और अच्छे से डिटेलिंग में जानने के लिए चलते हैं सिमरन मैम के पास। Read it a couple of times that about 71% of the earth is covered with water in rivers, in seas, lakes, ponds, oceans, everywhere. But it is also found underground. It is even present in the air. हमारी body का भी most of the weight is actually the water. So water changes its form on heating and cooling. How does it change? Let's see that. So first is evaporation. Sun slowly heats the water on the surface of different water bodies. अब जैसे जैसे ये हीट करता जाता है वैसे ही उसके ऊपर से जब आपका वाटर इवेपोरेट होता है तो आपके वाटर वेपर्स बनना स्टार्ट हो जाते हैं। This process of changing water into water vapors is known as evaporation. Evaporation of water takes place at a faster rate जब आपकी बहुत strong winds blow करती हैं, बहुत larger water body आपकी exposed है heat पे, टेम्परेचर ऑफ द सराउंडिंग इज वेरी हाई, बहुत गर्मी है और एयर आपकी ड्राई है, ह्यूमिड एनवायरनमेंट में इवेपोरेशन नहीं हो पाता है, तो आपका एयर कंडीशंस ड्राई होनी चाहिए। इन सभी ये सारे फैक्टर्स, ये एक आधे फैक्टर्स भी अगर आपके होंगे तो आपका इवेपोरेशन का रेट ऑटोमेटिकली बढ़ जाता है। सो व्हाट हैपेंस, वाटर वेपर गोज अप इन द एटमॉस्फेयर, इट फॉर्म्स द क्लाउड्स एंड फाइनली आपकी वाटर्स, इसी वाटर वेपर की वजह से आपका फिर क्या होती है, बारिश होती है। Now there's an activity that you have to do on your own. Now, condensation. The change of water vapor into water on cooling is called condensation. अब यही आपका जो evaporated पानी है या फिर आपका water vapor है, इसको वापस आपको water में अगर convert करना है, cool करके आप इसको वापस condense कर देते हैं, it is known as condensation. Now when water evaporates, its vapors. Students, now we will talk about beaks. What is beaks? और जो बर्ड्स होते हैं, चिड़िया होती हैं, वो बीक्स का इस्तेमाल किस लिए करती हैं, उनकी बीक्स किस वजह से होती है, चलिए इसे और अच्छे से डिटेलिंग में जान लेते हैं। टाइनी ड्रॉपलेट्स ऑफ वाटर यही कंबाइन होकर आपके क्या बनाते हैं, क्लाउड्स की फॉर्मेशन करते हैं। देन व्हाट हैपेंस, जैसे जैसे ये ड्रॉपलेट्स बहुत भारी होती जाती हैं, कंबाइन होते होते क्लाउड्स इनको नहीं होल्ड कर पाते हैं तो ये गिरना शुरू हो जाती हैं। दिस इज व्हाट वी कॉल एज रेन। सो वाटर चेंजेस इनटू आइस when it becomes very cold. When water changes into ice, it is called the freezing of water. When clouds rise very high, they convert into ice crystals. A cloud. Then there are different types of birds are there and different birds have their different kind of beaks. different beaks होते हैं अलग अलग birds के, यानी अलग अलग चिड़िया के अलग अलग चोंच होते हैं, लेकिन वो इन बीक्स का इस्तेमाल किस लिए करती है और कैसे करती है, चलिए इसे और अच्छे से डिटेलिंग में जान लेते हैं। वेरी स्मॉल और ऑल्सो आइस क्रिस्टल। अब जैसे ही आपके क्लाउड्स ऊपर जाते हैं बहुत भारी हो जाएंगे, नहीं कंट्रोल कर पाते हैं, more and more vapors changes into water and collects as tiny water droplets or as ice crystals. ये धीरे धीरे आपके बड़े बड़े होते जाएंगे, होल्ड नहीं कर पाएगा and then they fall as rain, hail storms आपके बर्फ की फॉर्म में भी नीचे आते हैं हिली एरियाज में। So all of these are known as the entire process जहां से आपका वाटर अलग अलग फॉर्म्स लेता है और वापस नीचे की तरफ चेंज हो जाता है, यानी कि ड्रॉप होना शुरू हो जाता है। Then we also have fog. This occurs when tiny clouds of very small drops of water forms just above land or water. तो आपका fog thick clouds होते हैं, छोटे छोटे water droplets ही होते हैं, these are clouds are nothing but आपकी tiny tiny water droplets ही होते हैं। तो land के surface या water surface के आसपास आपको इस धुंध जिसे हम हिंदी में बोलते हैं, तो इसी को हम बोलते हैं fog. इसमें आपका गीलापन होता है। Then we have dew. Water vapor condenses to form tiny droplets of water on the grass and leaves on cold winter morning and these are called the dew drops. कभी सर्दियों के टाइम पे आप सुबह उठ के जाएंगे अपने गार्डन एरिया में और आप देखेंगे अपने प्लांट्स को, तो आपको प्लांट्स के ऊपर हल्की हल्की सी इस तरीके की बूंदें दिखाई देंगी। These are your dews. Then we have
फ्रॉस्ट, बहुत ज्यादा जब ठंडी रातें, इवन दिन में भी आपको ये देखने को मिल सकता है, बट जब बिल्कुल फ्रीजिंग कोल्ड टेम्परेचर होता है तो आपके कोल्ड ऑब्जेक्ट्स के आसपास आपको इस तरीके की आइस क्रिस्टल्स जमी हुई दिखाई दे जाती हैं। या आपको नॉर्मली भी पेड़ पौधों पे, कपड़ों के ऊपर बर्फ जमी हुई दिख जाएगी। दिस इज योर फ्रॉस्ट, अगेन अ फॉर्म ऑफ वाटर। देन वी हैव हेल, जिसको हम ओले भी बोलते हैं। जब रेन ड्रॉप्स आपकी बहुत ठंडे रीजन्स में गिरती हैं तो वही रेन ड्रॉप्स आपके उस ठंडे रीजन में गिरते गिरते आपका थोड़ा सा इस तरीके का सॉलिड फॉर्म ले लेती हैं, एंड देन दे स्टार्ट ड्रॉपिंग ऑन द सर्फेस ऑफ द अर्थ ऑन दैट पर्टिकुलर एरियाज एज हेल्स। देन वी हैव स्नोफॉल, ये आपका बहुत हाई माउंटेन्स में होता है जहां पे आपकी बहुत ही ठंड पड़ती है, तो वहां पर आपके क्या होता है, वाटर वेपर कूल्स सडनली एंड दे स्टार्ट फ्रीजिंग। कुछ एरियाज तो आपके ऐसे भी होते हैं जहां पे 365 दिन ही आपका बर्फ ही जमी हुई रहती है और यहाँ पे आपके स्नोफॉल्स बहुत देखने को मिलते हैं। Now we also have impurities in water. So आपके वेल्स में वाटर हो गया, लेक्स वगैरह हो गया, ये आपका प्योर फॉर्म नहीं होता है, डायरेक्टली आप इसे कंज्यूम नहीं कर सकते हैं। सो दीज इम्प्योरिटीज कैन बी सॉल्युबल इम्प्योरिटीज, जिनको आप नहीं देख सकते हो, जैसे सॉल्ट हो गया, अलग अलग जर्म्स बैक्टीरिया हो गया, आप नहीं देख सकते हैं। Now we will talk about feathers of birds. We all knows that birds can fly. हम सभी को पता है कि birds fly कर सकती है, यानी उड़ सकती है, लेकिन कैसे उड़ सकती है? feathers से। लेकिन feathers उसकी हेल्प क्यों करता है उड़ने में? उनके पास feathers आते कहाँ से हैं? चलिए इसके बारे में और अच्छे से डिटेलिंग में जान लेते हैं। पत्थर वगैरह हो गया जो डिसॉल्व नहीं हो पाते हैं, वो भी आप इनको देख सकते हो, और इनको रिमूव करना बहुत जरूरी होता है सो दैट आप साफ पानी पिए। सो व्हाट इज द एंटायर प्रोसेस ऑफ प्योरिफिकेशन ऑफ वाटर? सेडिमेंटेशन एंड डीकैंटेशन। तो ये आपका पहला प्रोसेस है। कैसे करते हैं हम? सबसे पहले फॉर एग्जाम्पल अगर आपका एक ग्लास ऑफ वाटर है, उसमें बहुत सारी मिट्टी मिली हुई है, अब सबसे पहले आप इसको क्या करेंगे, सबसे पहले आपको थोड़ी देर के लिए इस ग्लास ऑफ वाटर को ऐसे ही छोड़ देंगे। आपका जो पानी में मिट्टी होगी वो धीरे धीरे नीचे सेडिमेंट होना स्टार्ट कर जाएगी, यानी कि पहले मिली हुई थी मिट्टी, सेकंड ग्लास में वो मिट्टी नीचे की तरफ इकट्ठा हो जाएगी, ऊपर आपका साफ पानी बच जाएगा। फिर दूसरा प्रोसेस आपका आता है डीकैंटेशन का। डीकैंटेशन में यही साफ पानी आप धीरे धीरे दूसरे ग्लास में डालते हुए जाते हैं। Now slowly pour out this clear water into another container and this is your decantation. So sedimentation, decantation आपका एक साथ किया जाता है to purify the water. Then we have, so this is your entire process. ये sedimentation हो गया, ये दो ग्लास है, यहाँ पे आपने पहले मिला हुआ था, फिर आपने थोड़ी देर उसको अनडिस्टर्ब छोड़ दिया, आपका नीचे सैंड पार्टिकल्स आ गए, जैसे ही ऊपर साफ पानी आया आपने उसको दूसरे कंटेनर में डाल दिया और आपके पास आ गया साफ पानी। Then we have filtration. इसमें आपके ग्लास फनल। Now we will talk about how does a bird fly. We all know birds can fly with the help of their feathers. But how? How feathers help them fly? किस तरीके से जो feathers होते हैं वो birds को help करते हैं fly करने के लिए? चलिए इसे और अच्छे से डिटेलिंग में जान लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप जब चाय वगैरह बनाते हैं तो आप जब चाय पोर करते हैं तो आप बीच में क्या यूज करते हैं? यू यूज अ नेट और अ फिल्टरेट, जिसमें आपका लिक्विड अलग हो जाता है और जो चाय पत्ती टी लीव्स होती हैं वो आपके ऊपर सेटल डाउन हो जाती हैं। तो सिमिलर वे में आपका फिल्टर पेपर भी काम करता है। यू जस्ट प्लेस अ फनल, इस तरीके से आपका अपैरेटस होता है, उसके बीच में आपका होता है एक फिल्टर पेपर। फिल्टर पेपर के ऊपर से आप इस पानी को डालते हैं, साफ पानी आपका नीचे ग्लास में आ जाता है और फिल्टर पेपर में आपकी सारी रह जाती हैं impurities. So similarly, water on the surface of the earth also gets filtrated when it passes through the layers of soil to become underwater. That is why this water is mostly safe and it is fit for drinking. तो underwater आपका क्यों पानी साफ होता है और आप उसको usually directly consume करते हैं? Now we will talk about feet and claws. What is feet and claws? Birds के पास में feet और claws दोनों मौजूद होती हैं, लेकिन ये कैसे हेल्प करती हैं, क्या रोल है इनका बर्ड्स के बॉडी पार्ट में? चलिए इसके बारे में अच्छे से डिटेलिंग में जान लेते हैं। ये 4 अलग अलग सॉइल की लेयर्स पड़ी थी, तो ये सॉइल जो होता है उन अलग अलग लेयर से पास ऑन होते हुए जाता है, तो लास्ट में जो आपका पानी बचता है वो सारी इम्प्योरिटीज को छांट के बचता है। दैट इज वाई your underwater is generally safe and you can at least use it for bathing and other washing purposes. Now, though we can obtain clean water by
three methods, water may still contain germs and be unfit for drinking. So we need a very concrete way in which we have to purify water to make it safe for drinking. So what is this? Chlorine. ये आपका जो केमिकल होता है ये पानी में जर्म्स को मारने के लिए यूज किया जाता है इन एडिक्वेट क्वांटिटी, एंड दिस प्रोसेस ऑफ एडिंग क्लोरीन टैबलेट्स टू द वाटर इज नोन एज क्लोरिनेशन. सो क्लोरीन टैबलेट्स आर इजीली अवेलेबल इन ऑल द मेडिसिन शॉप्स, बट आप इसे खुद से नहीं कर सकते हैं क्योंकि क्लोरीन का भी आपका जितना जरूरी है उतना ही डालना होता है. एक्सेसिवली वो भी आपके पानी को खराब कर सकता है. देन ब्लीचिंग पाउडर ऑल्सो किल्स जर्म्स इन वाटर. After that, potassium permanganate should be used to purify the well water. Then boiling is the simplest way, जिसमें आप 10 मिनट तक तेज हीट पे पानी को बॉईल करते हैं, then you let it cool down. जैसे ही bubbles का appearance आने लग जाता है, that means the germs are getting killed. Then we can also clean water by using filtrates such as aquaguards, ROs आपके आजकल बहुत सारे आते हैं. ये water की impurities को remove कर देते हैं by killing the harmful germs and bacteria. Now students, let's understand different weather conditions. Now as we all know, the earth is surrounded by a layer of air. ये जो layer of air होती है earth के आसपास surround करके रखती है, we call it the atmosphere, and hundreds of kilometers तक ये आपकी layer spread रहती है. So all of these are your layers, starting from the downward fashion, tropo, strato, meso, thermo, exo, and then finally आपका आ जाता है atmosphere. So temperature, sunlight, rain, snow, hail, wind, ये आपके अलग अलग weather conditions होती हैं, and weather conditions of a region may change every day. सुबह आप उठे धूप, थोड़ी देर 2 घंटे के बाद बाहर गए बारिश होना शुरू हो जाती है, फिर 2 घंटे के बाद देखेंगे फिर आपकी धूप आ जाएगी, या कभी बहुत ह्यूमिड मौसम हो जाएगा, कभी बहुत गर्म हो जाएगा, कभी बहुत ठंडा हो जाएगा. तो आपकी वेदर कंडीशंस एक जगह की एवरी डे बेसिस पे, इवन आवरली बेसिस पे भी, इफ नॉट सो फ्रीक्वेंट, कभी कभी कर जाती है. बट क्लाइमेट इज दैट टाइप ऑफ वेदर जो आपका एक पर्टिकुलर एरिया में थोड़े लंबे टाइम के लिए सस्टेन कर जाता है. फॉर एग्जाम्पल, गर्मी है, 4 महीने तक ऑन एन एवरेज आपका गर्मी का सीजन ही चल रहा है. कभी कभार बारिश हो गई, अच्छा मौसम हो गया, इट इज अ डिफरेंट थिंग, बट आपका 4 महीने ऑन एन एवरेज गर्मी ही चल रही है, फिर 2 महीना बारिश ही चल रही है, फिर 4 महीना आया ठंड ही चल रही है. सो दीज आर योर क्लाइमेट. एक रीजन का किस तरीके का क्लाइमेट होता है, हॉट होता है, ड्राई है, कैसा क्लाइमेट है, वो आपका वही वेदर फिनोमिनन, जो फिनोमिना आपके होते हैं लॉन्गर पीरियड के लिए एक जगह पे सस्टेन कर जाते हैं. So the heat from the sun causes most weather conditions on the earth. Life. Now we will talk about nesting habits. Birds has nesting habits. लेकिन उनकी ये हैबिट किस लिए होती है? What is nesting? नेस्टिंग होती क्या है? चलिए इसे और अच्छे से डिटेल में जान लेते हैं. जो चेंज होते हैं वो भी आपका सन की वजह से ही होता है. So temperature is an important aspect of weather and climate. Temperature is a measure of how hot or cold a place is. Now students, let's enrich your vocabulary. Sea breeze, जो आपकी sea के ऊपर से breeze land की तरफ घर्षण करती है, and बिल्कुल उसका opposite है land breeze. Then evaporation, the process of changing water into water vapor. The condensation, again changing the water vapors into water. On cooling and decantation. Students, now we will talk about types of nests. There are different kinds of birds out there, and each bird has their different kind of nest. अलग अलग बर्ड्स के अलग अलग नेस्ट होते हैं. तो चलिए देख लेते हैं अलग अलग चिड़ियों के किस तरीके की घोंसले होते हैं. इसके बारे में और अच्छे से डिटेलिंग में जान लेते हैं. ब्रीज, जो आपकी सी के ऊपर से ब्रीज लैंड की तरफ घर्षण करती है, एंड बिल्कुल उसका ऑपोजिट है लैंड ब्रीज. देन इवेपोरेशन, द प्रोसेस ऑफ चेंजिंग वाटर इनटू वाटर वेपर. द कंडेंसेशन, अगेन चेंजिंग द वाटर वेपर्स इनटू वाटर. On cooling and decantation, wherein you students, now we will talk about types of nests. There are different kinds of birds out there, and each bird has their different kind of nest. अलग अलग birds के अलग अलग nest होते हैं. तो चलिए देख लेते हैं अलग अलग चिड़ियों के किस तरीके की घोंसले होते हैं. इसके बारे में और अच्छे से डिटेलिंग में जान लेते हैं.
on cooling and decantation, wherein you Students, now we will talk about types of nests. There are different kinds of birds out there, and each bird has their different kind. Students, now we will talk about caring for the young ones. Students, जब भी जो चिड़िया होते हैं जब अपने बच्चे को नेस्ट में देते हैं वो उनका ख्याल रखते हैं। किस तरीके से वो उनका ख्याल रखते हैं, कैसे केयर करते हैं और कब उन्हें उड़ने के लिए वो बाहर भेजते हैं, चलिए इसे और अच्छे से डिटेलिंग में जान लेते हैं। Now we will talk about types of nests. There are different kinds of birds out there, and each bird has their different kind. Students, now we will talk about students, जब भी जो चिड़िया होते हैं जब अपने बच्चे को नेस्ट में देते हैं वो उनका ख्याल रखते हैं। किस तरीके से वो उनका ख्याल रखते हैं, कैसे केयर करते हैं और कब उन्हें उड़ने के लिए वो बाहर भेजते हैं, चलिए इसे और अच्छे से डिटेलिंग में जान लेते हैं। Now we will talk about types of nests. There are different kinds of birds out there, and each bird has their different kind. Students, now we will talk about students, जब भी जो चिड़िया होते हैं जब अपने बच्चे को नेस्ट में देते हैं वो उनका ख्याल रखते हैं। किस Now, in a nutshell, air is a mixture of many gases. Earth is made up of land and water. 70% Earth आपका water से ही covered है. Clouds fall on the earth as rain. Again, water changes up into ice when it is very cold, and bleaching powder also kills germs in the water. Now, let's speak your mind. Take the correct option. The change of water into water vapor is called evaporation. Students, we have learned so many things about birds in this chapter. Birds की eating habits, उनके claws, उनके feet, उनके beaks और बहुत सारी चीज़ों के बारे में हमने इस chapter में पढ़ा है. I hope you have understood each and every detail in this chapter. अब आप इस chapter की practice और इसके exercise की practice और revision दोनों करते रहिएगा ताकि आप इसे कभी ना भूलें.